नमस्कार दोस्तों, प्रियांशु मेडिकोज में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे बेनाडिल कफ सिरप के बारे में। बेनाडिल कफ सिरप 150 ml का क्वांटिटी में आता है और जिनका MRP 141 रुपया है। ये डॉक्टर की 50 वर्ष की चॉइस कफ सिरप है। इस कफ सिरप से आप सर्दी, खांसी, गले में खराश, पुराने से पुरानी खांसी को ठीक करता है। इसके प्रयोग से अगर आपके फेफड़े में कफ जम गया है, बलगम जम गया है, तो इस कफ सिरप के प्रयोग से उस कफ को बाहर कर सकता है और आपके खांसी को आराम दिला सकता है। इस कफ सिरप को आप जो एडल्ट हैं, आप 10 ml सुबह शाम ले सकते हैं। जो बच्चे हैं